हाय गाइस, स्वागत है मेरे चैनल वीवा टेक्निकल में। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं ये बोया का शॉटगन माइक की। तो देखते हैं माइक कैसा है, तो अनबॉक्स करें। तो ये रहा बॉक्स। तो यह बोया बाय M1 यूनिवर्सल कार्डियो माइक्रोफोन। साइड में भी वही लिखा है। पीछे हमें मिल जाते हैं कुछ फीचर्स और स्पेसिफिकेशन। तो जल्दी से बॉक्स को ओपन कर दे। ये रहा माइक, साइड में रख देता हूँ। ये रहे केबल्स, ये रहा माइक को लगाने का होल्डर और एक पाउच। तो ये जो दो केबल्स है इसके बारे में आपको बताओ। ये जो केबल है 3.5 mm TRRS जो कि आपके iOS और स्मार्टफोन के लिए लग जाएंगी। और ये जो केबल है 3.5 mm TRS केबल जो है ये आपकी DSLR या फिर कोई भी ऑडियो रिकॉर्डर के साथ लग जाएंगी। हमें पाउच मिल जाता है इसके साथ जो कि आप माइक्रोफोन को कैरी कर सकते हो। ये माइक्रोफोन का होल्डर है। DSLR के ऊपर आप इसे लगा के इस माइक को इसके ऊपर लगा के यूज़ कर सकते हो। हॉट शू माउंट मिल जाता है हमें नीचे। और ये रहा हमारा माइक्रोफोन। पर हमें बोया का जो है डेड कैट मिल जाता है जो कि ऑडियो नॉइज़ को रिड्यूस कर देता है। तो इसको मैं निकाल देता हूँ। तो ये रहा हमारा मेन माइक्रोफोन जो फिर काफ़ी छोटा है और पूरा मेटल का बना हुआ है। अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो इंटरनल माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है। शॉटगन माइक को अभी तक मैंने अटैच नहीं किया है, अभी मैं अटैच करता हूँ, फिर देखना ऑडियो में कैसा चेंज होता है। तो अभी जो मैंने माइक्रोफोन को मोबाइल के साथ अटैच कर दिया है तो अभी आपको ऑडियो में डिफरेंस सुनाई दे रहा होगा। तो ये जो माइक्रोफोन है वो कंफर्टेबल है स्मार्टफोन, DSLR या फिर टैबलेट्स या ऑडियो रिकॉर्डर के लिए। और ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको 1500 से 1600 तक मिल जाएगा ऑनलाइन, फ्लिपकार्ट या फिर अमेज़ॉन पे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके बाय कर सकते हो। तो बस इतना ही था आज की वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को क्लिक करो। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में। जय हिंद।